हेलो गाइस, हम मॉर्निंग में ऊपर जाते हैं तो देखिए मेरा भाई जो है कबूतर चिड़ियों को दाना डाल रहा है। और ये कबूतर और चिड़िया डरते भी नहीं है। आप जैसे कि देख ही सकते हैं। और वो कह जा रहा है आओ आओ आओ। आप उस वीडियो में सुन नहीं पाएंगे, लेकिन आप अगर ध्यान से सुनेंगे तो पता चलता रहेगा। तो देखिए हम ना लेट गए थे इस वरना तो बहुत आते हैं। हम लेट गए थे तभी इसलिए आ रहे थे और ये डरते। आप लोग भी सुबह सुबह चिड़ियों को दाना डालते हैं क्या? आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू, बाय बाय।